यह कहानी है दो जंगल में भटके हुए किसान और एक चिड़िया की। जब वह दोनों किसान उस चिड़िया से मिलते हैं तो सोचते हैं इस जंगल से बाहर निकलने का रास्ता इस चिड़िया को पता होगा, लेकिन उन दोनों को नहीं पता होता है कि चिड़िया जंगल में काफी दिनों से भटक रही है। फिर वह दोनों किसान बात करते हुए चिड़िया के पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि है चिड़िया रानी, हम दोनों किसान इस जंगल में फंस चुके हैं, क्या आप हमें रास्ता दिखाएंगे? इसी बात पर चिड़िया कहती है, मेरे प्यारे किसान भाइयों, मैं यहाँ 5 साल से हूँ, लेकिन आज दिन तक मैं इस जंगल से बाहर नहीं निकल पाई हूँ। इससे अच्छा एक काम करते हैं, हम सब साथ मिलकर इस जंगल से बाहर निकलने का रास्ता तलाश करते हैं। ऐसे करके किसान और चिड़िया पूरे जंगल में घूम लेते हैं, बाहर नहीं निकल पाते। फिर वह सब सोचते हैं अब हमें सारा जीवन इस जंगल में ही गुजारना पड़ेगा। फिर वह तीनों मिलकर उस जंगल में साथ रहने लगते हैं और खुशी से उनकी जिंदगी निकलती है। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि आप चाहे कौन सी भी स्थिति में फंस जाए, लेकिन उस स्थिति में जीना सीख लेना चाहिए।